नमस्कार मु तपन आसिबा संपूर्ण खबर को संबलपुर सहर ओइठापाली रो टांगरपाली रे चांचल्य घरु ठाब हैला मा ओ पुओंकर झुलंता मृतदेह घरे काम करबा को आसुथुबा महिला झुलंता मृतदेह देखिबा परे स्थानीय लोकों को जणाइबा सहित पुलिस को खबर देथिले। घटनास्थल रे ओइठापाली पुलिस पहुंची घर भितरु पंखा रे झुली रहीथिबा मृतदेह तळकु लाइथिला। दिनक पूर्वरु उभय मा एवं पुओ आत्महत्या करितिबा पुलिस प्राथमिक तदंतरु जानि पारिछि। मृत महिला हेउछन्ती ज्योत्सना राणी दास, से गंभारकटा स्कूल रे शिक्षयत्री भावरे कार्यरत थिले। तांकर पुओ सुधीर पंडा मध्य आत्महत्या करिछन्ती। तबे केउ भोली परिस्थिति रे मा ओ पुओ आत्महत्या कले कोन रहिछि हा पछरे कारण से नै छानबीन जारी रखिछि पुलिस। सुधीर पंडा एवं मां तांकर भाई दिगरो सागरु एक्सपर्ट कला पर किछ दिन से टेंस रे रहितले। एबे किंतु ए सब डिप्रेशन तो आमे जानि नै, खास करिक ना कामला जे से वर्ष आगरु ए सब भितरु मुंबई नारी मुंबई ना आसीतला फैमिली गुटे हेतला छुआटे छुआ संगे भल बिहेवियर तर गुटे छुआ संगे संध्या बले खेला गुली बुला बुली सब जिनिस करूतला। बाकी तो आमे फैमिली मैटर रे आम संगे शेयर भी नै करी जे हमर घर किछ ट्रेस अछि कि ये अछि। मुई काम आसी हेले काली छुट्टी मांगीथिली, काली नै आसी हेले मुई आज सकाले आसी कबाट सब सब बंद होता है। मुझे जेनता सब बेले खुलसी हेनता खुलिकना भीतर के पसली हेले देख ली खाना देख लो पासी ही थिले से मौसी आउ दादा के गेट बाहर बंद थला कि भीतर बंद थला भीतर आडू गुटे बंद थला। मुझे जेनता हाथ पसैकना जेनता खुलसी हेनता खुलली बाहर होइछिंदी। ତାଙ୍କର ମିସେସ୍ ଅଛନ୍ତି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ରେ, ତାଙ୍କୁ ଡକା ହେଇଛି, ସେ ଆସୁଛନ୍ତି। ବର୍ଷ ହେଲାଣି ତାଙ୍କ ପୁଅ ଖରାପ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି, ସେ ଟିକେ ଡିପ୍ରେସନ୍ ରହୁଥିଲେ ବୋଲି ଆମେ ଯାହା ତାଙ୍କର ଆଉ ଗୋଟେ ପୁଅ ଥିଲେ, ହଁ ଆଉ ଗୋଟେ ପୁଅ ଥିଲେ, ସେ ଖରାପ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି ବର୍ଷ ହେଲାଣି, ପ୍ରାୟ ବର୍ଷ ହେଲା। ହଁ ତାଙ୍କର ଘର ଲୋକ ଆସିଲେ କିଲର ଜଣାପଡ଼ିବ। ନର୍ମାଲ ଆମେ ଆସିଲୁ ବୁଇକି ନେବାର ଲାଗି, ତା ଟିକେ ଦେହ ଭଲ ନିଶ୍ଚିତ ନେବାର ଲାଗି ଆସିଲୁ। ତାକୁ ନେଇକିରି ତୁମକୁ କହିଲା, ନେଇକିରି ଯ କହିଲା ଆମେ ନେଇକିରି ଗଲୁ। ଡିପ୍ରେସନ୍ ଥିଲେ କେ ମୁଁ ହେଟା କିଛି ଜାଣିପାରେ ଭାଇ, ମୁଁ ହେଟା ମୁଁ କେମ୍ ଜାଣିବି। ତାଙ୍କର କିଛି ହେଇଥିବା ସମ୍ପର୍କ ରେ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା ପ୍ରତିନିଧି ତ୍ରିବିକ୍ରମ ସିଧାସଳଖ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ସମ୍ବଲପୁର। ତ୍ରିବିକ୍ରମ, ଏଭଳି ଏକ ଘଟଣା ଟାଙ୍ଗରପାଲି ଅଞ୍ଚଳରେ ପୂରାପୂରି ଚାଞ୍ଚଲ୍ୟ ଖେଳାଇ ଦେଇଛି ଯେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ମା ଏବଂ ପୁଅଙ୍କର ଝୁଲନ୍ତା ମୃତଦେହ ମିଳିଲା, ପୋଲିସ ପ୍ରାଥମିକ ତଦନ୍ତ କରିବା ପରେ କ'ଣ କହୁଛି, କାରଣ କ'ଣ ହୋଇଥାଇପାରେ? ଦେଖନ୍ତୁ, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଞ୍ଚଳରେ ଶୋକର ଛାୟା ଖେଳିଯାଇଛି। ଆମ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନା ରାଣୀ, ଯିଏକି ଗମ୍ଭାରକଣ୍ଟା ଏମ୍ଇ ସ୍କୁଲର ଶିକ୍ଷୟତ୍ରୀ, ସିଏ ସରକାରୀ ଶିକ୍ଷୟତ୍ରୀ, ଏବଂ ତାଙ୍କ ପୁଅ ସୁଧୀର, ଯିଏକି ବିବାହିତ, ଏବଂ ତାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ପୁଅଟିଏ ଅଛି, ଏବଂ ତାଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀ ତାଙ୍କ ପୁଅକୁ ନେଇ ତିନି ଦିନ ପୂର୍ବରୁ ଅର୍ଥାତ୍ ଶନିବାର ଦିନ ଯାଇଥିଲେ, ତାଙ୍କ ବାପ ଘରକୁ ଯାଇଥିଲେ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ର ହେମଗିରି ଅଞ୍ଚଳକୁ। ଏବଂ ଶନିବାର ଦିନ ଯେତେବେଳେ ଇଏ ଆସିଥିଲେ, ତାଙ୍କର ଯିଏ ଘରେ କାର୍ଯ୍ୟ କାମ କରନ୍ତି ସେ ଆସି ଘର କାମ ମଧ୍ୟ ଦେଖିଥିଲେ, ଏବଂ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ସେ କିନ୍ତୁ କହିଥିଲେ ଯେ ମୁଁ ରବିବାର ଦିନ କାମକୁ ଆସିବି ନାହିଁ, ଛୁଟି ନେଇଥିଲେ ଗୋଟିଏ ଦିନ। ଏବଂ ଆଜି ଯେତେବେଳେ ସକାଳୁ କାମ କରିବା ପାଇଁ ସେ ଘରକୁ ଆସିଥିଲେ, ଦେଖିଥିଲେ ଯେ ବାହାରେ ଦୁଇଟି ପେପର ମଧ୍ୟ ପଡ଼ିଛି, ଏବଂ ଭିତରେ ସେ ଦେଖିଥିଲେ ଯେ ଉଭୟଙ୍କର ମୃତଦେହ ଝୁଲୁଛି। ଏହାପରେ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଞ୍ଚଳରେ କୁହାଯାଇଥିଲା, ଏବଂ ପରେ ଯେଉଁ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଛନ୍ତି ବାସିନ୍ଦା ସେମାନେ ଅଇଁଠାପାଲି ଥାନାକୁ ଖବର ଦେଇଥିଲେ। ଅଇଁଠାପାଲି ଥାନା ଅଧିକାରୀ ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ। ଉଭୟ ମା ଆଉ ପୁଅଙ୍କୁ ଝୁଲନ୍ତା ଅବସ୍ଥାରେ ଯେତେବେଳେ ଘରେ ଦେଖିଥିଲେ, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ସେ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଞ୍ଚଳରେ ପୁରା ଶୋକର ଛାୟା ଖେଳିଯାଇଛି। କାହିଁକି ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନା ରାଣୀ ଆତ୍ମହତ୍ୟା କଲେ, ପୁଣି ତାଙ୍କର ପୁଅ ସୁଧୀର ମଧ୍ୟ ଆତ୍ମହତ୍ୟା କଲା, ଆତ୍ମହତ୍ୟାର କାରଣ କ'ଣ? ଏବଂ ଏଥିସହିତ ଯେହେତୁ ସୁଧୀର ବିବାହିତ ଏବଂ ତାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ପୁଅଟିଏ ଅଛି, ଏବଂ ତାଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀ ତାଙ୍କ ପୁଅକୁ ନେଇ ବାପ ଘରକୁ ଯାଇଛନ୍ତି, ଏଭଳି ପରିସ୍ଥିତିରେ ଏଭଳି ସମୟରେ କାହିଁକି ମା ପୁଅ ଉଭୟ ଆତ୍ମହତ୍ୟା କଲେ? ପୁଣି ଜଣେ ସରକାରୀ ଚାକିରିଆ, ସରକାରୀ ଶିକ୍ଷୟତ୍ରୀ, ସେ କାହିଁକି ଆତ୍ମହତ୍ୟା ଭଳି ଏଭଳି ଏକ କାଣ୍ଡ ଭିଆଇଲେ, ଏଭଳି ଏକ କେମିତି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇପାରିଲେ ମୁଖ୍ୟତଃ ତାଙ୍କ ପରିବାର? ତେବେ ପରିବାର ଲୋକ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି, ସ୍ଥାନୀୟ ସାହି ପଡ଼ିଶା କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି? କିଛି ପାରିବାରିକ ବିବାଦ ରହିଥିଲା କି କିଛି ଅଶାନ୍ତି ରହିଥିଲା କି ପରିବାର ଭିତରେ, ସେଥିପାଇଁ ଏଭଳି ଚରମ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଲେ, ନା ଅନ୍ୟ କିଛି କାରଣ ରହୁଛି?
ଦେଖନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପରିବାରବର୍ଗ ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ, ତାଙ୍କର ସମୁଦି ଯିଏ ଅଛନ୍ତି, ଯିଏ ତାଙ୍କ ପୁଅ ବିବାହ ଦେଇଥିଲେ, ସେ ସମୁଦି ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ସମ୍ପର୍କୀୟ ଏବଂ ସେ ସମୁଦି ମଧ୍ୟ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ବାଇଡ଼ ଦେଇଛନ୍ତି ସେଥିରେ କହିଛନ୍ତି ଯେ ସେ ତାଙ୍କର ଶାଳି ଲାଗିବେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ମୁଖ୍ୟତଃ ମାଉସୀ ଝିଅକୁ ହିଁ ବିବାହ କରିଥିଲେ। तेणुकरी पूरा गोटे पारिवारिक संपर्क रही से भली किसी समस्या नथिला कहते पूर्वर जहाँ जहाँ सूचना रही बापा पूर्व मृत्युवरण करते दुई वर्ष पूर्व सान भाई मृत्युवरण करते घर टी सब दुख रातावरण रही किंतु काहीकि एभली एक घटना घटला जेहेतु आज जदिओ जना पड़ा जे से आत्महत्या करिसेंति दुई जण किंतु जहाँ स्पष्ट सूचना रही जेहेतु दुई दिन पेपर जो संवादपत्र से प्रतिदिन घर को मगई था दुई दिन से संवादपत्र घर बाहर रही अर्थात घर मुख्य द्वार सम्मुखें पड़ता भितर को जा नाला अर्थात आत्महत्या हुए तो से शनिवार दिन राति करी जहाँ पुलिस पक्षर प्राथमिक तदंतर जमापड़ी एवं एथस पुलिस पक्षर साइंटिफिक टीम सहायता निजाई पोस्टमर्टम पठा जाए कहीं केमी कौ कारण आत्महत्या करना आत्महत्या ना आउ कौन जदि आत्महत्या कले कहीं कौन कारण रही आत्महत्यार ये कारण जानापी पुलिस पक्षर उद्यम कर स्थानीय लोके चाहते कहीं जेहेतु ज्योत्ना राणी जन सरकारी शिक्षयत्री थे से गंभारकटा एम स्कूल शिक्षयत्री थे देखा स्थिति को पारिपार्श्विक स्थिति को अनुध्यान करने पर लोकों सहित आलोचना करने वर्तमान पुलिस कौन कहते पुलिस पक्षर मुख्यतः शव व्यवच्छेद पठा जा शव व्यवच्छेद रिपोर्ट को ही अपेक्षा कर शव व्यवच्छेद रिपोर्ट आसला पर ही अधिक तथ्य जना जापर एवं एथस जो स्थानीय लोकों पुलिस पक्षर पचरा उचरा कर घर पारिवारिक किसी समस्या रही कि केवे किसी गंडगोल लगुले कि कलिकजिया शुणी कि एभली विभिन्न प्रकार प्रश्न पचारूँ मुख्यतः तदंत को आग को बढ़ा जातु सबुठ बड़ कथा होेतु से जड़े सरकारी चाकरिया शिक्षयत्री पुणी आत्महत्या जदि कले कहीं कले सरकारी चाकरिया रही थे स्कूल ने भी कम करुले तेणु स्कूल ने किसी असंतोष रही थिला कि देखो एपर्यंत से भली किसी स्पष्ट होना किंतु जहाँ सूचना रही जेहेतु दु दिन पूर्वर घरे समुदी अच्छा से आसी झीर देह खराब थी झी नाति नहीं जाते यापर उभय माँ पुओ ही रही थे माँ पुओ जेहेतु घरे रही थे कौन एमती घटना घटला जोठी माँ पुओ उभय आत्महत्या कर पूर्वर किसी कारण रही कि ना आउ कौन कारण ना मुख्यतः जेहेतु जड़े शिक्षयत्री से शिक्षादान कर छात्र छात्री को आत्महत्या भली एक कार्य करने से केमी मन बड़े किभली एक पदक्षेप ने पुओ केमी आत्महत्या कले उभय एक संगे आत्महत्या करा प्रथम जड़े आत्महत्या कर कौन कारण आत्महत्या पचरे यहाँ जानापी समस्ते वर्तमान चाहते पुलिस पक्षर यार तदंत कर पोस्टमर्टम रिपोर्ट जो शव व्यवच्छेद रिपोर्ट आसत जमापड़ जो प्रथम किए आत्महत्या कर द्वितीय किए आत्महत्या करस जो पारिपार्श्विक स्थिति रही जेहेतु साइंटिफिक टीम द्वारा तदंत कर साइंटिफिक टीम रिपोर्ट आसपापर स्पष्ट हम निश्चित भाव में जे जेभली भाव में स्थिति जदि एभली भाव में परिस्थिति खराब होभली भाव में माँ पु घरे रही थे और परवर्त समय भितर जदि सेमी किसी झगड़ा हो नाला सेमती किसी स्थिति खराब हो नाला कहीं आत्महत्या कले तेरे आउ गोटे सन्देह आसूची जदि जो भाई अवस्था मृतदेह उद्धार कराइला हूं तो हत्या सन्देह स्थानीय लोक मैंने किसी करुंट हत्या सन्देह दिगरे पुलिस किसी तदंत कला पुलिस किसी प्रतिक्रिया नहीं देखो पुलिस पक्षर मुख्यतः तदंत को आग को बढ़ा जाए साइंटिफिक टीम सहायत एवं यहाँ शव व्यवच्छेद पठा जाहेतु परिवार सदस्य आसी नथिले जेतले आसिले तापर ही मामला रुजू करा जाए किंतु प्राथमिक तदंतरु जेहेतु जमापड़ी एवं उभय झुलुवा अवस्था मिली तेणु कहुत हूँ तो यह आत्महत्या हो पारे किंतु
पुलिस पक्ष एपर्यंत स्पष्ट करा जाई नाही जे हे हत्या ना आत्महत्या विभिन्न दिग उपरे तदंत करा जाउची जे काहेकि एभली एक घटना घटिला जेहेतु भितर पटरु कबाट बंद थिला हत्या करथिले भितर पटरु कबाट बंद जदि छि ताहले अन्य पटरु किछि खोला जाई छि कि किंबा जा घरर पछ पटरु किछि कबाट खोला जाई छि निश्चित भाबरे श्री विक्रम आपण मध्ये पूरा पुलिस रो तदंत प्रक्रिया किभली चालू छि ताप नजर रखितांतु बहुत बहुत धन्यवाद त्रिविक्रम रोहितला प्रतिनिधि हम सहित सीधा सळख संबलपुर जोडी होइतले एवं अधिक आलोचना करथुले वर्तमान पुलिस सब व्यवच्छेद पई पठाइबा सहित सब व्यवच्छेद रिपोर्ट को अपेक्षा करिछि एवं सब व्यवच्छेद रिपोर्ट आसीबा परे ही किछि पदक्षेप नेबो बोली पुलिस कहिछि।